एक रामपुर नाम का गांव था। उस गांव के पास बहुत बड़े बड़े पेड़ थे। उन पेड़ों पर कई पक्षियों का बसेरा था। उनमें से एक पेड़ पर टूनी चिड़िया भी रहती थी। चिड़िया बहुत गरीब थी। रोज चिड़िया खाना ढूंढने के लिए निकलती, लेकिन उसे खाना नहीं मिलता। वो बहुत भूखी थी। फिर चिड़िया ने सोचा, मुझे खाने के लिए तो कुछ भी नहीं मिल रहा है, मैं क्या करूं? मैं अपना पेट कैसे भरूं? क्यों ना मैं गांव जाकर हर घर से दाने मांगूंगी तो मुझे दाने भी मिलेंगे और कुछ खाना भी मिल जाएगा। इसमें से मैं अपना पेट भर सकूंगी। फिर चिड़िया निकल पड़ी गांव में हर घर घर जाकर दाना मांगने के लिए। पहले वो किशन नाम के व्यक्ति के घर गई। चिड़िया किशन से बोली, सुनिए, मैंने कई दिनों से खाना नहीं खाया है, मुझे बहुत भूख लगी है, क्या आप मुझे कुछ खाने के लिए दे सकते हैं? किशन बोला, कोई खाना नहीं है, चलो भागो यहाँ से। मैं तुम्हें खाना दूंगा तो मैं क्या खाऊंगा। चिड़िया उदास होकर वहां से चली जाती है। फिर वो शीला नाम की औरत के घर जाकर खाना मांगती है, लेकिन वो भी चिड़िया को भगा देती है। ऐसा करते करते चिड़िया बहुत से घर जाती है, लेकिन एक भी घर पर उसे खाना नहीं मिलता। चिड़िया बहुत रोने लगती है। चिड़िया को भूख बर्दाश्त नहीं होती। रोते रोते वो मर जाती है। फिर वो चुड़ैल बन जाती है। अब मैं चुड़ैल चिड़िया बन चुकी हूँ। मैं उन सब से बदला लेना चाहती हूँ जिन लोगों ने मुझे खाना नहीं दिया था और मुझे मारकर भगा दिया था। चिड़िया चुड़ैल बनकर गाँव आती है। गाँव वाले चुड़ैल को देखकर बहुत घबरा जाते हैं। चुड़ैल बहुत डरावनी दिखती है। वो कुछ भी खाने लगती है। वो एक आदमी को पकड़ती है और उसे भी खाने लगती है। ये सब गाँव वाले देखकर बहुत डरने लगे और अपने घरों में ही रहने लगे। गांव वालों का घर से निकलना बंद हो गया। चुड़ैल रोज गांव में घूमती और जो भी दिखता उसे खा जाती। बहुत खतरनाक चिड़िया चुड़ैल थी। एक दिन चुड़ैल को किशन नाम का व्यक्ति दिखता है, जिसने चिड़िया को खाना नहीं दिया था और मारकर भगा दिया था। चुड़ैल चिड़िया देखते ही किशन भागने लगा, लेकिन चुड़ैल ने किशन को पकड़ लिया। किशन जोर जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, मुझे कोई चुड़ैल चिड़िया से बचाओ। किशन चिल्लाता रहा, लेकिन कोई भी उसे बचा नहीं सका। फिर सब गांव वाले इकट्ठा हुए। उन्होंने चुड़ैल से कहा, रुक जाओ चुड़ैल चिड़िया, क्यों तुम हम सब पर हमला कर रही हो? हमारे गांव में सबको नुकसान पहुंचा रही हो। हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? कृपया हमें छोड़ दो। नहीं, मैं तुम लोगों को कैसे छोड़ दूं? तुम लोगों की वजह से ही आज मेरी ये हालत है। मैं तुम सब लोगों को खा जाऊंगी। लेकिन हमें क्यों? हमने क्या किया है तुम्हारे साथ? तुम लोगों ने मुझे खाना नहीं दिया, मुझे खाना नहीं मिल रहा था, तब मैं बहुत भूखी थी। फिर मैं तुम सबके घरों में आकर खाना मांगती थी कि चलो कोई मुझे खाना दे देगा और मेरी भूख मिट जाएगी। तुम सब ने मिलकर मुझे खाना नहीं दिया, मुझे भूख बर्दाश्त नहीं हो सकी। अब मैं चुड़ैल बन गई हूँ और तुम सब लोगों को खा जाऊंगी। फिर एक छोटा सा बच्चा आता है और वो चुड़ैल चिड़िया से कहता है, ये लो चिड़िया चुड़ैल खाना, हम सबको माफ कर दो, छोड़ दो हमें। हाँ हाँ चुड़ैल चिड़िया, हम सबको माफ कर दो। हमसे बहुत बड़ी गलती हुई है। आगे कोई भी आएगा खाना मांगने तो मैं खाना दूंगा। अब छोड़ दो हमें। चिड़िया चुड़ैल उस छोटे से बच्चे को देखकर शांत हो जाती है और उसे लगता है कि सब गाँव वालों को अपने गलती का एहसास हो गया है, तो मुझे भी यहाँ से चले जाना चाहिए। फिर चिड़िया चुड़ैल गाँव छोड़कर भाग जाती है। इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें किसी भी जीव को कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए और किसी भी जीवों पर कभी अत्याचार नहीं करना चाहिए। बुरे कर्म करोगे तो कभी सफल नहीं होंगे, इसलिए अच्छे कर्म करो और सफलता हासिल करो। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें और ऐसी कहानी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।